بسم الله الرحمن الرحيم. سيتي بيبر جوتا 24 جنوري 2021 کو ہوا تھا. سیکنڈ ٹائم کا جو تھا 2 بجے والا ٹیسٹ. اس کا کچھ پیجز مجھے ملا ہے تو اس کو سالو کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں فرسٹ آف آل ہمارے پاس ہے اردو والا سیکشن. ٹھیک ہے, تو اس کو ہم ساتھ ساتھ جو ہے اس کا کریکٹ آنسر بھی بتاؤں گی. ٹھیک ہے, کوشچن نمبر 1 ہے شکستہ پا کا مطلب ہے ٹوٹا ہوا, ٹوٹا پاؤ, ٹوٹنا یا ٹوٹ. 76 کا کریکٹ آنسر ہے ٹوٹا پاؤ بھی. ٹھیک ہے, اچھا جی, 77 میں ہے سند تلمیح میں بیان ہوتا ہے شہر کی وضاحت, تاریخی واقعہ, اسلامی واقعہ, سچا واقعہ. اس کا بھی کریکٹ آنسر بی ہے. ٹھیک ہے, تاریخی واقعہ. پھر ہمارے پاس ہے مقطع کے معنی ہے آخری شعر, تحلق والا شعر, نظم کا شعر یا غزل کا شعر. تو اس کا کریکٹ آنسر اے ہے. ٹھیک ہے, مقبرہ قواعد میں ہے خرق و اسم مذکر, اسم مؤنث. ٹھیک ہے, اینڈ قاعدہ. تو اس کا کریکٹ آنسر ہمارے پاس ہے جی اسم مذکر. ٹھیک ہے, اچھا جی, پھر ہمارے پاس ہے تشبیہ کا مطلب ہے مانند قرار دینا, برابر قرار دینا, فرق بیان کرنا یا خوبی بیان کرنا. تو اس کا بھی کریکٹ آنسر اے ہے. ٹھیک ہے, اتنا ہمارے پاس اردو کا سیکشن. نیکسٹ پیج کی طرف آتے ہیں. نیکسٹ پیج ہمارے پاس ہے جنرل سائنس کا پورشن. ٹھیک ہے, اس کی وہ میں جو ہے اس کو بھی ایڈٹ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اچھا جی, تھوڑا زوم کر لو. کوشچن نمبر 71 ایز, ہاں تو کرنٹ افیئر ہے, سوری, ایز پر 1 دسمبر 2020 is the deputy chairman of Pakistan Senate. 71, iska correct option hai D, Salim Mandiwala. Theek hai, acha ji, phir 72 mein hai as of 1st December 2020 is the current Pakistan ambassador to the USA. To Maliha Lodhi hai, Jaleel Abbas Jilani hai, اعزاز احمد چودھری ہے, اینڈ اثر مجید خان. تو اس کا کریکٹ آپشن بی ڈی ہے. ٹھیک ہے, 72 میں بھی دیا تھا ہے. پھر ہمارے پاس ہے 73, دی ٹوکیو اولمپک 2020 ہیلڈ ان دا منتھ آف جون جولائی, جولائی اگست, اگست ستمبر, اکتوبر نومبر. اس کا کریکٹ آپشن ہے بی. ٹھیک ہے, 73 میں آتا ہے بی. اچھا جی, 24, as of 1st December 2020 is the chairman of China-Pakistan Economic Corridor CPEC Authority, Asim Salim Bajwa, option C. ٹھیک ہے, پھر ہمارے پاس ہے the 28th summit of the heads of states of Shanghai Cooperation Organization held in 2020 was chaired by Russia. ٹھیک ہے, 75 کا کریکٹ آپشن ہے بی. ٹھیک ہے, اچھا جی, تو یہ تھا ہمارے پاس کرنٹ افیئر کا سیکشن. اب ہم آتے ہیں نیکسٹ پیج کی طرف. نیکسٹ پیج ہمارے پاس ہے, اچھا جی, اس کو بھی ایڈٹ کر لو, سوری, کہ ہم جو ہے کریکٹ آپشن کو ٹک مار کریں, آپ لوگوں کو پھر آسانی ہوگی. ٹھیک ہے, کوشچن 66 میں کیا ہے, دیر آر کائنڈ آف آئیڈیالوجیز 2, 3, 4 اینڈ ویریئس, دیر آر ٹو ٹائپس آف آئیڈیالوجی. ٹھیک ہے, 66 میں ہمارے پاس کیا آئے گا, اے آئے گا. اچھا جی, گیو این آؤٹ لائن فار کانسٹیٹیوشن میکنگ ان ہز اسپیچ آن 11 اگست 1947. ٹھیک ہے, وہ کون تھا جو 11 اگست 1947 کو جو ہے اسپیچ دیا تھا قائد اعظم نے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اچھا جی, دی پشتو اکیڈمی واز فاؤنڈڈ ان یونیورسٹی آف پشاور, سوابی, مردان, چترال. کریکٹ آپشن
escuchaba. And enter dominant minority board was formed between in Pakistan on November 15, 1947 for protection of the minorities in both the countries. ठीक है, तो इसका जो है हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है बी, इंडिया. इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो है एक बाउंड्री जो है रखा गया था. ठीक है, एंटर इसका नाम क्या था, एंटर डोमिनेंट मिनोरिटी बोर्ड. ठीक है, अच्छा जी, फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ. अकॉर्डिंग टू मोहम्मद अली बोगरा फार्मूला बी, सीट ऑफ द नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान वर इक्वली डिवाइडेड बिटवीन द ईस्ट एंड वेस्ट विंग ऑफ द कंट्री. तो 300 है, 350, 400, 450. ये मुझे कंफर्म नहीं है, इसको आप लोग कंफर्म कर लो, लेकिन मेरे ख्याल में इसका ऑप्शन डी है, लेकिन स्टिल नॉट कंफर्म. ठीक है, ये मुझे कंफर्म नहीं है, प्लीज अगर आप में से किसी को आते हैं तो कमेंट में जरूर बताइए, दूसरों का भला ही हो जाएगा. ठीक है, अच्छा जी, पाकिस्तान स्टडीज, ये एक और पेज है, इसको मैं एडिट कर देता हूँ. ठीक है, अच्छा जी, द सेकंड वर्ल्ड वॉर स्टार्टेड इन 1939-40-41, करेक्ट ऑप्शन इज बी, 1939. ठीक है, द प्राइम मिनिस्टर ऑफ चाइना मिस्टर वेन जियाबाओ विजिटेड पाकिस्तान इन 2005. तो ई जनवरी था, फरवरी, मार्च, अप्रैल. तो ई करेक्ट ऑप्शन जो है अप्रैल है, डी. 62 में क्या आता है, डी. अच्छा जी, फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर 63 की तरफ. अ प्योर मुस्लिम स्टूडेंट फ्रॉम कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी कॉलेज स्कूल या गार्डन इशूड ए पैम्फलेट नेम नाउ और नेवर. ठीक है, 63 में करेक्ट आंसर क्या है, University. The average height of the central Himalayas is 6,200, 6,400, 6,600. The correct option is B, 6,200. CB and Jacobabad are such areas which are famous as the most hot, cool, dry, normal areas in all over the world. So 65 ka correct option A, hot. अच्छा जी, फिर आते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ. अच्छा जी, इसको भी एडिट कर लो. ठीक है, अच्छा जी, सॉरी, क्वेश्चन 56, क्वेश्चन नंबर 56 में हमारे पास है एंड एक्सटेंडेड एरियाज कर्विंग अप अबाउट द इसोफेगियल ओपनिंग इज कॉल्ड व्हाट. तो इसका करेक्ट ऑप्शन 56 में होगा ए, फेलरस. ठीक है, अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर 57, द ट्रांसफर ऑफ एनर्जी फ्रॉम प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर्स एंड फाइनली द कंपोजर रिलीज दिस एनर्जी बाय डिकम्पोजिंग द डेड ऑर्गेनिज्म द प्रोसेस इज नेम एज व्हाट. क्वेश्चन नंबर 57 का करेक्ट ऑप्शन होगा ए, एनर्जी पाल. क्वेश्चन नंबर 58, द रिस्पॉन्स ऑफ एन ऑर्गेनिज्म टू अ पर्टिकुलर वेरिएशन आर चेंज इन एक्सटर्नल आर इंटरनल एनवायरमेंट इज व्हाट. 58, तो इसका जो है मुझे कंफर्म नहीं है, ये आप लोग मुझे जो है बता दीजिए. ठीक है, कि इसमें कौन सा आंसर आता है. अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर 12 जो है 59 और 60 है. अच्छा जी, तो ये भी मेरे पास मिसिंग में है, ये भी प्लीज आप लोग जो है कंफर्म कर लो. ठीक है, ये थ्री क्वेश्चन जो है आप लोग कंफर्म कर लो, फिर मुझे बताइए. अच्छा जी, सर हमारे पास है क्वेश्चन
51. Sí. Escúbime, ¿es esto algo? Allá, allá, sí. These inhibitors bind to the same active sites of enzymes to which the actual substrate binds and blocks. The active site temporarily is named as what? 51 is correct answer today. Hamare paas C hai. Competitive inhibitor. ठीक है? अच्छा जी. Question number 52. 52 में है. The cell containing a special type of protein called क्या? Hemoglobin. Hemoglobin are named as what? 52 का correct answer होगा हमारे पास D. ठीक है? Erythrocytes, बिल्कुल. अच्छा जी, 53 की तरफ आते हैं. 53 तरफ हमारे पास है, which concentrated aqueous solution of, क्या? मुझे तो blood भी कही देता है. हाँ. formaldehyde containing 2% H2SO4 is. अच्छा जी, इस क्वेश्चन को आप जो है खुद रिजल्ट कर लो. 53 का करेक्ट ऑप्शन इधर हमारे पास है ए. ठीक है जी, आते हैं क्वेश्चन 54 की तरफ. एटमॉस्फेयर इज मेड अप ऑफ % ऑफ नाइट्रोजन. तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है सी है. ठीक है. अच्छा जी, आते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ. अच्छा, इसको भी एडिट कर लो. ठीक है. The large artery arising from the right side of the aorta is named as what? Question number 46 में हमारे पास है coronary artery. Option A. ठीक है. Question number 47. The amount of work done by a body 1 second is term as what? 47 का हमारे पास correct option जो है D होगा. Power. ठीक है जी. Which one of the following has 2 electron in K shell and 8 electrons in L shell? ठीक है. Question 48 का हमारे पास जो है correct answer होगा NEC. ठीक है जी. फिर जो है क्वेश्चन 49 है, तो ये हम मेरे पास अवेलेबल नहीं है, ये आप लोग रिजल्ट कर लो. ठीक है. और क्वेश्चन नंबर 50 का करेक्ट ऑप्शन फिर क्या होगा? दीज आर वन ऑफ द ओल्डेस्ट फॉरेस्ट फाउंड इन ज़ियारत विद क्या? ज़ेरोफिटिक स्लो ग्रोइंग ट्रीज इन नेम एज व्हाट? पता नहीं इसका प्रोनाउंसिएशन क्या है, मुझे नहीं पता. लेकिन 50 का करेक्ट ऑप्शन जो है हमारे 50 का करेक्ट ऑप्शन जो है डी है. ठीक है. जूनिपर फॉरेस्ट. अच्छा जी, आते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ. जनरल साइंस का फर्स्ट पेज है ये, और हमारे पास तकरीबन लास्ट पेज होगा क्योंकि हमने डिसेंडिंग ऑर्डर से स्टार्ट किया था. The type of plant moving due to variation in degree of temperature is named as what? 41 में हमारे पास correct option जो है C है. ठीक है. Thermonasty. Question number 42. Technology used to provide accurate positioning for ships, ground vehicles and aeroplanes is what? GPS. The correct option is GPS. ठीक है जी. एक्टिव पिक्सल है, एक दूसरा कुछ ऑप्शन है, लेकिन इसका करेक्ट ऑप्शन जीपीएस है. ठीक है. क्वेश्चन नंबर 43 में हमारे पास है लॉस ऑफ 2 fertile soil बाय कटिंग फॉरेस्ट एंड क्लियरिंग लैंड बाय एग्रीकल्चर इज टर्म एज व्हाट? डिफॉरेस्टेशन. द करेक्ट ऑप्शन इज बी. ठीक है जी. 43 में करेक्ट ऑप्शन बी है. आती है 44 की तरफ. द फर्स्ट फिजिशियन हु डिस्क्राइब मीनिंग मैग्नेटिक्स
अच्छा जी, विपस फिजिशियन फूड स्क्राइब नेनेक ने स्पार्क्स ऑफ आई एंड हर्ट वेल विद वाज हू, 44 में हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है सी, ठीक है, बू अली सीना। अच्छा जी, 45 को जो है आप लोग रीड आउट कर लो, मैं इसका करेक्ट ऑप्शन बता देता हूँ, ऑप्शन बी, ठीक है। अच्छा जी, तो ये हमारे पास जनरल साइंस सेक्शन का आते हैं अब मैथ्स की तरफ, ठीक है। तो इस मैथ्स पोर्शन को हम जो है प्रॉपर फिफ्थ साल सॉल्व करेंगे, लेकिन अभी जो है मैं आप लोगों को इसका जस्ट किया देता हूँ, आंसर देता हूँ, इसको आप लोग देख लो, ठीक है। फिर इसको हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में प्रॉपर सॉल्व करेंगे मैथ्स पोर्शन को। अच्छा जी, ये तो हमने कोई और पेज स्टार्ट किया, पेज नंबर 1 से स्टार्ट लेते हैं, ठीक है, ये फर्स्ट पेज है। अच्छा जी, मैं बस जस्ट आप लोगों को क्या कर देता हूँ, ऑप्शंस बता देता हूँ, फिर आप लोग इसे देख लो, ठीक है। फाइंड द मीन प्रोपोर्शनल ऑफ 4 एंड 9, इसको फिर हम इंशाल्लाह सॉल्व करेंगे, लेकिन आप जो है अपने साथ सिर्फ ऑप्शनल नोट कर लो। इसमें ए आता है 22 में हमारे पास आता है सेकंड डेरिवेटिव ऑफ सी, बी आता है। अच्छा जी, व्हाट आर द सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन, इसका भी बी आता है, ठीक है, 23 का। फिर 24 तो मुझे इसका पता नहीं है, सॉल्यूशन अभी तक मुझे मालूम नहीं है, इसको हम इंशाल्लाह सॉल्व करके फिर आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ, नेक्स्ट पेज में हमारे पास क्या है। अच्छा जी, सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन ऑफ दिस, 25 का करेक्ट ऑप्शन ए होगा, ठीक है। इसी तरह 26 का क्या होगा, ए होगा, ठीक है जी। 27 का क्या होगा, इसका भी ए होगा, ठीक है जी। और ये जो है कौन सा प्रॉपर्टी होल्ड करता है, तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है, इसको भी हम एक्सप्लेन करेंगे, ऑप्शन बी। अच्छा जी, एक्स पावर 5 एंड इसमें जो है स्क्वायर रूट है, लेकिन स्क्वायर रूट की जगह जो है 2 की जगह इधर 5 पावर है, इधर 7 है, तो इसका आंसर भी सी आएगा, इसको हम इंशाल्लाह सॉल्व करेंगे, ठीक है। द ज्योमेट्रिक मीन ऑफ 9 एंड 36 इज व्हाट, 18, ई कैसे आता है, ई हम इंशाल्लाह फिर वीडियो इससे बनाएंगे, ठीक है। आते हैं लास्ट पेज है या मेरे ख्याल इसके बाद एक पेज है मेरे ख्याल में। अच्छा जी, क्वेश्चन 31 का आंसर क्या है, क्वेश्चन नंबर 31 का करेक्ट ऑप्शन जो है बी है, ठीक है। इसे मैंने सॉल्व नहीं किया है, इसका मुझे पता नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन 34 की तरफ आते हैं, क्वेश्चन 34 का करेक्ट ऑप्शन हमारे पास क्या होगा, बी होगा। इसी तरह इसका 35 का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, 35 का करेक्ट ऑप्शन हमारे पास सी है, 11, ठीक है। अच्छा जी, बस लास्ट पेज है मैथमेटिक्स पोर्शन का, इसको भी मैं सिर्फ आप लोगों को करेक्ट ऑप्शन बता देता हूँ, ठीक है, जो मैंने सॉल्व किया है, और इंशाल्लाह इसको हम फिर प्रॉपर सॉल्व करेंगे, ठीक है। 37 में हमारे पास क्या है, 37 में हमारे पास ए आता है, ठीक है। 38 भी सॉल्व नहीं है, 39 में बी आता है, ठीक है। अच्छा जी, और फिर 40 में भी बी आता है, ठीक है। तो ये पेपर था इसका जो है इंग्लिश प्लस इस्लामिया पोर्शन, अभी रिखता है, इस पर हम एक वीडियो बनाएंगे, ठीक है, इंग्लिश क्वेश्चन को भी एक्सप्लेन करेंगे एंड इस्लामिया को भी, और इसके साथ साथ हम जो है इस इस्लाम मैथमेटिक्स क्वेश्चन को जो है प्रॉपर सॉल्व करेंगे, आपको बताएंगे कि इसका मेथोडोलॉजी क्या है, ये हम कैसे फाइंड कर सकते हैं करेक्ट आंसर, ठीक है। तो इसको हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जरूर सॉल्व करेंगे। ओके जी, थैंक यू, विश यू बेस्ट।